एक बार की बात है, पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य अपने शिष्यों को धनुर्विद्या सिखाते थे। एक दिन उन्होंने एक परीक्षा लेने का सोचा। एक पेड़ की डाल पर उन्होंने एक खिलौना चिड़िया रखी और सभी शिष्यों को बुलाया। द्रोणाचार्य ने कहा, तुम सब अपने धनुष और तीरों को लेकर यहाँ आओ। तुम्हें उस चिड़िया की आंख पर तीर मारना है। सबसे पहले युधिष्ठिर आए। द्रोणाचार्य ने उनसे पूछा, तुम्हें क्या दिख रहा है? युधिष्ठिर बोले, मुझे पेड़ पत्ते चिड़िया और उसकी आंख दिख रही है। द्रोणाचार्य ने उन्हें वापस भेज दिया। फिर भीम आए। उन्होंने भी कुछ ऐसा ही जवाब दिया। एक एक करके सब शिष्य आए और सबका जवाब लगभग एक ही था। अंत में अर्जुन आए। द्रोणाचार्य ने उनसे भी वही प्रश्न पूछा, तुम्हें क्या दिख रहा है? अर्जुन बोले, मुझे सिर्फ चिड़िया की आंख दिख रही है। द्रोणाचार्य बहुत खुश हुए और अर्जुन को तीर चलाने का आदेश दिया। अर्जुन ने तीर छोड़ा और सीधा चिड़िया की आंख पर लगा। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि ध्यान और एकाग्रता से हम अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं।